ये पन चक्की का अहतमाम इन लोगों ने किया है। ये इसे अंदर जाने से पहले नाजरीन मैं आपको ये भी दिखाता हूँ। ये देखिए असल इसका ओरिजिनल सिस्टम ये है, ये लकड़ी का बनाते हैं। बाज़ लोग आजकल ये इसको लोहे का इस्तेमाल करते हैं। मैंने सुना ये है कि लोहे के इस तरह इसको खुर कहते हैं। जिस तरीके से एक नाली बनती है, प्रेशर यहाँ से डेवलप होता है। ये आप देख सकते हैं नाज़रीन, कितना प्यारा व्यू है। ये देखिए, ये देखिए, बहुत खूब, बहुत खूब। ये आप देखिए नाज़रीन, ऐसे आप देखते रहिए। ये देखिए पहाड़ों की सतह, और यहाँ से प्रेशर में पानी आता है और नीचे इसके पर लगे हुए हैं बिल्कुल उन तक ये पड़ता है। अगर मैं कोशिश करता हूँ दिखाने की, और ये क्या कनेक्टर बीच में आ गया, ये इसको थोड़ा सा रिमूव करते हैं। ये देखिए ये आप देख सकते हैं, वहाँ पर इसका जो पंखा है उसके साथ ये प्रेशर का पानी जब चलता है लग जाता है तो फिर इधर प्रेशर डेवलप होता है। और ये आप देख सकते हैं नाज़रीन, ये है इसका जनवन सिस्टम। ये आप बहुत ही खूबसूरत, शानदार इस वक्त यहाँ पर इसकी पिसाई हो रही है। और ये देखें, ये नाज़रीन, ये बड़ा पत्थर है, नीचे भी पत्थर है और इसके ऊपर भी ये भी पत्थर है। ये दो पत्थरों के बीच में जब दाना चला जाता है तो इसकी पिसाई होती है। तो और इसमें इसका जो लास्ट में जो लकड़ी का एक छोटा सा टुकड़ा नीचे लगाया हुआ है, ये मैं आपको थोड़ा सा इधर से जूम करके थप में तरह हाला थप में तरह कम संग पत्थर ये देखिए, ये इस तरीके से ये आटा जो है यहाँ पर इसको जमा किया जाता है। ये भी बिल्कुल लकड़ी का बना है, सारी प्योर चीज़ें। नाज़रीन आप गौर से देखिए, ये लकड़ी का छोटा टुकड़ा है, उसका बड़ा फंक्शन है। ये इस तरह करता है जब उसके साथ टकराता है तो उसमें वाइब्रेशन पैदा होती है, ऊपर से दाना आता है। ये आप देखिए ऊपर ये लकड़ी का बना हुआ है, ये आप गौर से देखिए। और इसमें इसी तरीके से नाज़रीन यहाँ पर इसमें ये देखिए मकई है, मकई के दाने आपको नज़र आएंगे। आप गौर से देखिए ये कितना खूबसूरत बना है, बहुत खूबसूरत है। अब देखिए नाज़रीन, तो चलो ये यहाँ पर इसका मालिक भी आया हुआ है, इससे पूछते हैं उर्दू और समझ रहे हैं वंदे। तो आप हमें ये बता दें इसका क्या फंक्शन है, इसको हम शिना में क्या कहते हैं। ये नीचे जो नज़र आ रहा है ये देखें, ये ऊपर किया तो वो आटा वाला मोटा करते हैं, नीचे किया तो बिल्कुल मैंने करते हैं। इसमें असल अहम चीज़ें जो है वो ये तीन है। एक नाज़रीन ये लकड़ी का डब्बा है और इसमें दाना डाला जाता है, और ये एक पत्थर है, और नीचे ये एक संदूक जैसा बनाया है। यहाँ पर आटा इसी तरीके से जमा करते हैं, फिर इधर से थैले में डालते हैं और लेके जाते हैं।